سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں، آپ سب نے ہمارے شیخ خامل کے ارشادات سے استفادہ کیا. لقریم ہم سب کو اس کی برکات سے بھی استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرما. حضور کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے، میں نے تھوڑی دیر وقت کے اعتبار سے اختصار سے آپ کے آگے حضور کی شان کو بیان کرنا ہے. حضور علیہ السلام کی شان کے کیا ہی کہنا، کوئی استاد ہو تو اس کی مدح شاگرد کرتے ہیں، کوئی پیر ہو تو ان کی مدح مرید کرتے ہیں، کوئی لیڈر ہو تو اس کی مدح اس کے پیروکار کرتے ہیں، کوئی بڑا آدمی ہو جو بھی ہو اس کی مدح اس سے چھوٹے لوگ کرتے ہیں. قربان نہ جائیں ہمارے آقا علیہ السلام کی شان کے اوپر کہ ہمارے آقا کی ذات وہ ذات ہے جن کی مدح خود اللہ بیان کر رہا تھا، خود اللہ بیان فرماتا ہے. اعلیٰ حضرت نے کہا نا، اے رضا خود صاحبِ قرآن ہے مدح، اے حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. ہمارے آقا کی ذات اقدس و ذات اقدس ہے جن کی مدح خود اللہ بیان فرماتا ہے، اور یہ خود اللہ اکبر صدیقہ بنت صدیق ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا، آپ سے کسی نے جا کے پوچھا کہ ذرا حضور کے اخلاق کے بارے میں تو بتائیے، ذرا حضور کی شان کے متعلق کچھ بتائیے تو صحیح کہ حضور کا اخلاق کیسا تھا، حضور کو اللہ نے کیا مرتبہ اور مقام عطا فرمایا ہے. آپ نے فرمایا، سوال کرنے والے تم نے قرآن نہیں پڑھا، جاؤ قرآن پڑھو، سارا قرآن میرے آقا کی مدح بیان کرتا ہے، سارا قرآن میرے آقا علیہ السلام کی شانوں کا بیان ہے. اللہ اکبر، قرآن کریم سے ہی میں نے حضور علیہ السلام کی شان آپ کے آگے بیان کرنی ہے. میں نے اس آیت کا انتخاب کیا جس میں اللہ کریم رسول اللہ کی آمد کا بیان فرماتا ہے، اور آمد کے ساتھ ہی بتاتا ہے جو آ رہے ہیں کن شانوں کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں. اللہ اکبر، اللہ کریم نے فرمایا لقد جاءکم رسول، ہم نے اپنے شانوں والے رسول کو تمہارے درمیان مبعوث فرمایا، ہم نے اپنے شانوں والے رسول کو تمہارے درمیان بھیجا. ہم مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں پر اگر اللہ کریم خالی لقد جاءکم رسول بھی فرما دیتا نا کہ ہم نے اپنے رسول کو تمہارے درمیان بھیجا تو بات مکمل تھی، مفہوم مکمل تھا، مضمون مکمل تھا، بات واضح سمجھ میں آ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو ہمارے درمیان بھیجا ہے، ٹاپک بالکل مکمل تھا، بالکل واضح بیان تھا اگر اللہ کریم خالی لقد جاءکم رسول بھی ارشاد فرماتا. لیکن اللہ کریم نے فرمایا لقد جاءکم رسول، یہاں تنوین ہے. مفسرین کہتے ہیں یہ تنوین عزت کو نمایاں کرنے کے لیے ہے، یہ تنوین مقام کو نمایاں کرنے کے لیے ہے، یہ تنوین سب سے بلند و بالا رتبہ دکھانے کے لیے ہے، یہ تنوین اس لیے ہے. اللہ بتا رہا ہے رسول تو پہلے بھی آئے ہیں، ہر رسول بہت شانوں والا ہے، نبی تو پہلے بھی آئے ہیں، ہر نبی کی بلند شان ہے، لیکن لقد جاءکم رسول، یہ جو آئے ہیں نا یہ سب نبیوں کے امام بن کے تشریف لائے ہیں، یہ سب رسولوں کے امام بن کے تشریف لائے ہیں، یہ جو سب نبیوں سے آخر میں آئے ہیں نا یہ سب نبیوں سے اونچا مقام اور مرتبہ لے کے تشریف لائے ہیں. لقد جاءکم رسول، سب سے شانوں والے رسول تشریف لا رہے ہیں. ہمارے شانوں والے رسول تمہارے درمیان
साथ तशरीफ लाए। और फिर अल्लाह करीम फरमाता है, जानते हो किस शान के साथ तशरीफ लाए, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, तुम में से तशरीफ लाए, तुम में से आए। अब यहाँ मुफस्सरीन फरमाते हैं मिन अनफुसिकुम, इस लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, यहाँ इन जो नफ्स है ना, ये बमाना रूह और जान है, यहाँ नफ्स बमाना रूह और जान इस्तेमाल हुआ है। अल्लाह करीम ने फरमाया हमारे शानों वाले रसूल तुम्हारे दरमियान तशरीफ लाए और इस शान के साथ आए जैसे मुर्दा बदन में जान आती है, जैसे मुर्दा बदन में जान आती है। हमारे रसूल तुम्हारे दरमियान तशरीफ लाए और जाने कायनात बन के तशरीफ लाए, इस शान के साथ आए जैसे मुर्दा बदन में जान आती है। अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह करीम वादा फरमा रहा है, और रसूलुल्लाह के गुलामों तुम्हारी जान तो तुमसे दूर हो सकती है लेकिन नबी अलैहिस्सलाम तुमसे दूर नहीं हो सकते। इसको समझने के लिए कुरान की एक और आयत की तरफ गौर करना होगा, एक और आयत को देखना होगा। अल्लाह करीम फरमाते हैं नबी औला बिन मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, नबी अलैहिस्सलाम मोमिनीन से उनकी जानों से भी ज्यादा करीब है, नबी अलैहिस्सलाम मोमिनीन से उनकी जानों से भी ज्यादा करीब है। यानी अल्लाह करीम वाज़े फरमा रहा है। अब यहाँ पर जरा अल्लाह के कलाम की शान तो देखो, अपने बारे में फरमाया कि मैं तुम्हारी शहरत से भी ज्यादा करीब हूँ, तुम्हारी शहरत से भी ज्यादा करीब हूँ। और हबीब अलैहिस्सलाम के साथ फरमाया ये तुम्हारी जान से भी ज्यादा करीब है। मुहद्दिसीन कहते हैं इसकी वजह यह है, अल्लाह करीम रसूलुल्लाह की शान बयान फरमा रहा है ना, हबीबों का जिक्र ऐसे ही किया जाता है, अपने प्यारों का जिक्र ऐसे ही किया जाता है, हर दर्जे की मोहब्बत और तो बात ऐसे ही की जाती है। कहा मैं शहरत से ज्यादा करीब हूँ, लेकिन हबीब अलैहिस्सलाम जान से भी ज्यादा करीब है। कहा शहरत कट भी जाए ना तो जान निकलते में कुछ देर लगती है, इंसान को मरते में कुछ देर लगती है। आपने देखा होगा बकरा जिबा हो जाता है, उसके आंख से काट दिया जाता है, लेकिन फिर भी बदन कांप रहा होता है, जिंदगी के कुछ आसार बाकी होते हैं। कहा शहरत कट भी जाए तो चंद लम्हात बाकी मिल जाते हैं, चंद लम्हात होते हैं जिंदगी के, शहरत कट भी जाए तो इंसान चंद लम्हात जिंदा रहता है। लेकिन कहा हबीब अलैहिस्सलाम जान से भी ज्यादा करीब है। आपने ये तो सुना होगा कि शहरत कट गई लेकिन जिस्म कांप रहा है, अभी जिंदगी के आसार मौजूद हैं। लेकिन कभी ये सुना है कि जान निकल गई और इंसान जिंदा है, कभी ये सुना है कि किसी की रूह निकल गई और वो जिंदा है, कभी ये सुना है कि जान निकलने के बाद ही इंसान जिंदा है। काश शहरत कट जाए फिर भी कुछ लम्हात लगते हैं मरने में, लेकिन जान निकल जाए ना तो जिंदगी के कोई सूरत बाकी नहीं है। कहा हबीब अलैहिस्सलाम जान से भी ज्यादा करीब है, अगर इनसे दूर हो गए तो समझ लेना इस्लाम में रहने की कोई सूरत बाकी। नबी अलैहिस्सलाम मोमिनीन से उनकी जान से भी ज्यादा करीब है। कहा इस तरह तशरीफ लाए जैसे मुर्दा बदन में जान आती है, जाने कायनात बन के तशरीफ लाए। अल्लाह अकबर, हुजूर अलैहिस्सलाम जाने कायनात बन के तशरीफ लाए। अब इसका एक तो यह हुआ, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, इस अंदाज से तशरीफ लाए, तुम में से तशरीफ लाए, इस अंदाज से तशरीफ लाए जैसे मुर्दा बदन में जान आती है। इसकी खैरात के और भी अंदाज है, खैरात के साथ अंदाज है ना, इसकी खैरात का एक अंदाज ये भी है। और इसका जो अब मैं अंदाज बयान करने लगा हूँ, ये कोई आपके बंदे ने बयान नहीं किया। अल्लाह अकबर, हजरत सैयदा कायनात, हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा ज़ाहिदा, हजरत सैयदा फातिमा तो ज़हरा सलाम अलैहा, आप जब कुरान की तिलावत फरमाती थी इस आयत की तो इसकी क़िरात का ये अंदाज तिलावत फरमाती थी। और वो क्या है, लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम, यानी हमारी शानों वाले रसूल तुम्हारे दरमियान तशरीफ लाए, मिन अनफुसिकुम, इस शान के साथ तशरीफ लाए तो ये तुम में सबसे नफीस तरीन बन के तशरीफ लाए, ये तुम में से सबसे ज्यादा नफीस तरीन है, सबसे ज्यादा पाक है, सबसे ज्यादा तैयब है, सबसे ज्यादा तैयब भी है और मुताहिर भी है, पाक करने वाले बन के आए हैं। कहा इस शान के साथ आए हैं कि तुम में सबसे नफीस तरीन है। अब यहाँ मुफस्सरीन कहते हैं कि यहाँ ये जो नफासत बयान हो रही है ना, ये सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलाम की बयान नहीं हो रही, सिर्फ हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह करीम पाक नहीं फरमा रहा, बल्कि अल्लाह करीम फरमा रहा है इस शान के साथ आए हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर अलैहिस्सलाम का वालिद पाक और हुजूर अलैहिस्सलाम की वालिदा पाक तक हुजूर का नूरे मुबारक कभी किसी नापाक बदन में नहीं रहा। हजरत अब्दुल्ला से शुरू करो, हजरत आमिना से शुरू हो और हुजूर के अजदाद को भी और उम्महात को भी, अगर हजरत आदम और हजरत हव्वा तक गिनो तो एक भी काफिर नहीं मिलेगा, एक भी मुशरिक नहीं मिलेगा, एक भी नापाक नहीं मिलेगा, एक भी गुनाहगार नहीं मिलेगा, एक
भी कोई कम इंसान नहीं मिलेगा अपने दौर में, या वो नबी हो गए या वो वली हो गए, या पाक और मुत्तक लोगों को शामिल تو وہ میرے نبی کی ماں حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ حضرت سیدہ آمینہ سلام علیہا کی ذات ہے۔ آج بعض لوگ ایسے ہیں، کلمہ بھی رسول اللہ کا پڑھتے ہیں، ابھی قرآن بیٹھ کے کہتے ہیں کہ معاذ اللہ حضور کی والدہ مشرکہ تھی، حضور کی والدہ مشرک تھی۔ اللہ اکبر، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضور علیہ السلام کی والدہ مؤمنہ تھی، حضور علیہ السلام کی والدہ جیسی پاک عورت اس وقت دنیا میں کوئی مل نہیں سکتی۔ حق علیہ السلام والسلام کی والدہ مؤمنہ تھی، کہا کہ نہیں ہم نہیں مانتے، ہمارا یہ عقیدہ معاذ اللہ حضور کی والدہ مشرک تھی۔ اب بتاؤ، حضور کا ذکر ہو اور حضور کی ماں کا ذکر نہ ہو، حضور کے میلاد کی محفل ہو، آج اگر تمہارے سامنے کوئی تمہاری ماں کی تعریف کرے تو تمہیں خوشی ہوتی ہے یا تکلیف ہو جاتی ہے؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، کس کس کے سامنے اس کی ماں کی تعریف کی جائے تو وہ خوش ہوتا ہے؟ اب اس میں ضد نہیں کروں گا کہ آپ خوش ہو یا نہ ہو، آپ کے اپنے گھر کے معاملات ہوں گے، میں کیا بول سکتا ہوں، لیکن کون کون ایسا ہے جس کے سامنے اس کی ماں کی تعریف کی جائے تو وہ خوش ہوتا ہے؟ اگر کوئی نہیں ہوتا تو نہ اس کا قصور ہے نہ مجھے گلا ہے۔ ذرا سوچو، تم کیا اور تمہاری ماں کیا، ہم کیا اور ہماری مائیں کیا، جب رسول اللہ گنبد خضرہ سے دیکھیں گے میرا غلام میری ماں کی تعریف کر رہے ہیں، رسول اللہ کی وہ نظر رحمت ہوگی جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ حضور کی والدہ کو مومنہ نہیں مانتے، ماں اللہ مشرک مانتے ہیں۔ میں نے کہا بھائی کیوں ایسا کرتے ہو، یہ کہاں سے عقیدہ لیا ہے، کہاں ہمارے پاس دلیل ہے؟ میں نے کہا لاؤ ذرا دلیل دو، اور میں آج آپ کے آگے ان کی دلیل بھی رکھتا ہوں اور ان کی دلیل کو اور ان کے اختلاف کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیں گے۔ میں نے کہا آپ کے پاس ثبوت کیا ہے؟ کہاں ہمارے پاس ثبوت یہ ہے کہ بھائی حضور علیہ السلام نے اللہ کریم سے اپنی والدہ کی قبر پہ جانے کی اجازت مانگی، اللہ نے اجازت دے دی، لیکن وہاں جا کے حضور علیہ السلام نے جب دعائے مغفرت کی اجازت مانگی نا تو اللہ نے اجازت نہ دی۔ میں نے کہا اس سے آپ کیا سمجھے ہو؟ کہا اس سے ہم یہ سمجھے ہیں کہ اللہ نے اس لیے اجازت نہ دی، کہ معاذ اللہ وہ مشرک تھی، اور مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے، بالکل یہی قانون ہے، مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے۔ کہا کہ اس لیے اجازت نہیں دی کہ وہ مشرک تھی اور مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے۔ میں نے کہا اللہ اکبر، تمہیں یہ آیت تو نظر آ رہی ہے کہ مشرک کے لیے دعائے مغفرت کرنا حرام ہے، لیکن تمہیں وہ آیت نظر نہیں آ رہی کہ اے میرے حبیب علیہ السلام کافروں کی قبر پہ جانا تو دور کی بات ہے، وہاں کھڑے بھی نہ ہو، جب اجازت دی جانے کی تو پتہ چلا حضور کی والدہ مومنہ تھی۔ کہا لیکن یہ بتائیے کہ اگر مومنہ تھی تو دعائے مغفرت کی اجازت کیوں نہ دی؟ میں نے کہا یہ بھی بتا دیتے ہیں، یہ بات ذرا تفصیل طلب ہے۔ حضور نے جا کے دعائے مغفرت کی اجازت مانگی، جب حضور اپنی والدہ کی قبر انور پہ گئے نا، حضور نے ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر، جب اس مقام پہ گئے اللہ اکبر، محدثین لکھتے ہیں جب حضور کی والدہ کا وقت آخر تھا نا، جب حضور کی والدہ کا وقت آخر تھا، حضرت مکہ مکرمہ کی طرف سفر کر رہے تھے، جب ابوا کی وادی میں ان کا وقت آخر آ گیا، حضور علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، حضور زار و قطار رو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ماں اب تو بھی مجھے چھوڑ کے جا رہی ہے، حضرت سیدہ آمینہ کے الفاظ محدثین نے نقل کیے ہیں، اللہ اکبر، سیدہ آمینہ سلام اللہ نے فرمایا بیٹا ہر نئے نے پرانا ہونا ہے اور ہر مردہ نے ہر زندہ نے مردہ ہونا ہے، میں دنیا سے تو جا رہی ہوں لیکن میں وہ بچہ چھوڑ کے جا رہی ہوں جس کا پوری دنیا منور کرنی ہے، جس کی روشنی سے پوری دنیا منور ہوگی۔ اللہ اکبر، جب حضور علیہ السلام اس مقام پہ پہنچے اور اپنے والدہ کے لیے دعائے مغفرت کی اجازت مانگی، اور یہ بالکل ٹھیک ہے، اللہ نے فرمایا کہ میرے حبیب دعائے مغفرت نہیں کرنی، اللہ اکبر، اللہ نے فرمایا دعائے مغفرت نہیں کرنی، وہ اس سے یہ سمجھے
इसलिए रोका क्योंकि मुशरिक थी। मैंने कहा आओ जरा हम तुम्हें बताते हैं, आओ जरा अहले सुन्नत का मिजाज सुनो। मैंने कहा भाई सुनो, याद रखना जैसे मुशरिक के लिए दुआएं मगफरत करना हराम है ना, वैसे जिसकी बख्शिश कतई हो उसके लिए भी दुआएं मगफरत करना जायज नहीं है। मुझे बताओ कभी किसी ने ये कहा है कि या अल्लाह मेरे रसूल की बख्शिश कर दे, माशा अल्लाह या अल्लाह मेरे रसूल की मगफरत कर दे? अगर ये जुमले कहे जाए तो ये कुफ्र या जुमले हैं, ये कहने वाला काफिर हो जाएगा। अगर कोई ये कहे ना कि या अल्लाह मेरे रसूल की मगफरत कर दे तो ये कुफ्र या जुमले हैं, ये कहने वाला काफिर हो जाएगा, क्योंकि रसूल मासूम है, उसकी बख्शिश कतई है। अब रसूल और नबियों के सिवा कोई मासूम नहीं है, बाकी माफूज है। ये अकीदा मत लेना कि हम कह रहे हैं बाकी मासूम है, मासूम है तो अंबिया है, बाकी अहले बैत हो या अकाबर सहाबा हो महफूज कहा जाएगा, मासूम नहीं, मासूम से अंबिया है। लेकिन ये याद रखना जिसकी बख्शिश कतई होना उसके लिए भी दुआ मफरत नहीं की जाती थी। चलो ये तो नबियों की मिसाल थी। मुझे बताओ अगर तुम्हारे घर में नाबालिग बच्चा मरे तो उसके जनाजे में क्या दुआ मांगते हो? ये नहीं कहते कि या अल्लाह इसको बख्श दे, बल्कि ये कहते हैं या अल्लाह इसके सदके से हमें बख्श दे। मैंने कहा पता चला जब जिसकी बख्शिश कतई हो ना उसमें गुनाह दुआ मफरत नहीं की जाती, उसके लिए दुआ मफरत नहीं की जाती, जिसने किया ही नहीं है बच्चे ने उसके लिए दुआएं मगफरत नहीं करते, कहते या अल्लाह इसके सदके से मुझे बख्श दे। मैंने कहा अगर तुम्हारा बच्चा मरे तो उसके लिए दुआ ना करो, उसके सदके से दुआ करो। तो उसके बारे में क्या ख्याल है जिसका बच्चा नबियों का इमाम है, जिसका बच्चा रसूलों का इमाम है, जिसका बच्चा वजह तस्वीर के कुल आलम है, जिसका बच्चा शबीर मुस्लिमीन है, जिसका बच्चा रहमत लिल आलमीन है, जिसका बच्चा खातम नबीयीन है, उसकी बात करिए इसलिए नहीं रोका कि इसकी मगफरत ना करो क्योंकि माफी ना मांगे क्योंकि ये मुशरिक है, बल्कि इसलिए रोका कहा हबीब ये तुम्हारी माँ है, ये तो है ही बख्शी हुई, इसके लिए दुआ ना मांगे, किसके लिए मांगनी है इसका सबका उसके बख्शी से इब्ने आबिदीन हनफी शामी साहब बतावा शामी अपने रसाइल में कहते हैं, वो कहते हैं जब मछली जिसके पेट में यूनुस अलैहि सलाम रहे ना उस मछली का मकाम अच्छा अफजल। क्या? जिस मछली के पेट में यूनुस अलैहि सलाम कुछ अरसा रहे उस मछली का मकाम अच्छा अफजल है। कौन कह रहा है? ये इब्ने आबिदीन हनफी शामी साहब बतावा शामी कह रहे हैं कि जिस मछली के पेट में यूनुस रहे कुछ अरसा उस मछली का मकाम अर्श अफजल है। मैं पूछता हूँ जिस मछली के पेट में यूनुस रहे उसका मकाम अर्श अफजल है, जिस आमिना के पेट में अल्लाह का हबीब रहा उसका अल्लाह का है। अल्लाह अकबर। अल्लाह मुशरिक नापाक है, मुशरिक नजस। बताओ अल्लाह को अपना नूर रखने के लिए कोई पाक बदल नहीं मिला, अल्लाह को अपना नूर रखने के लिए कोई साफ बदल नहीं लगता था, मिला था कि बाद अल्लाह मुशरिक में रखना था। अल्लाह ने आला तरीन लोगों का इंतखाब किया, एक को हुजूर का वालिद बनाया और एक को मेरे नबी की मां बनाया। जरा एक बार सैयदा अमीना को सब सलाम कहो ना। क्यों हो सलाम तुझे पे भी अमीना, तेरे चांद पर भी सलाम हो, तेरी गोद के तेरी हजी आगे किया है। हुजूर के वालिदैन का जिक्र किया करो, हुजूर की आले पाक का जिक्र किया करो, हुजूर के सहाबा का जिक्र किया करो। ये वो शख्सियात हैं जिनका जिक्र करने से इंसान की गुनाहों की बख्शिश हो जाए। मैं मदीना मक्का मुकरमा में था तो मैंने जाना चाहा हुजूर की वालिदा के मजार-ए-अक़दस पर। सिर्फ ये बता रहा हूँ उनकी निगाह करम कैसे होती है। मैंने जाना चाहा कि मैं हुजूर की वालिदा मजदा के मजार-ए-अक़दस पे जाऊँ। कई आबा उसके गवाह आज भी मेरे पास मौजूद हैं।
और मैं उनका अक्सर जिक्र भी कर चुका हूँ। अल्लाह अकबर। हमारे दोस्त फजल गुलाम मदीना शरीफ से गाड़ी लेके मक्का शरीफ पहुंचे, हमारे साथ और भी काफी साथी मौजूद थे, अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए। यूसुफ अहमद साहब वो भी मौजूद थे, मुफ्ती इकबाल चश्ती साहब आप जानते हैं मौजूद थे, कई मेरे हमारे यहाँ भी शायद कोई ऐसे साथी बैठे हुए आप मौजूद थे, ये भी साथ मौजूद थे, एक तो यहाँ भी मौजूद थे। हम गए मदीना शरीफ से मक्का शरीफ से अकबा शरीफ, वहां हम गए ना तो वहां सख्त पाबंदी है, उन लोगों ने सख्त पाबंदी लगाई है कि कोई हजरत सैयदा आमिना सलाम अलैहा की मजार शरीफ तक ना जाए, लेकिन दीवानों को कौन रोक सकता है, दीवानों को कौन रोक सकता है, अरे उनको क्या पता, लोगों को तो रोक सकते हो, उस कब्र अंदर पे तो मलाइका सलामी देने आते हो। अल्लाह जिससे हम पूछेंगे हुजूर की वालिदा का मजार इंदस कहाँ है, हर कोई कभी हमें नहीं पता, जाओ आगे बढ़ो, आ जाओ आगे बढ़ो। एक उर्दू बोलने वाले से पूछा, उसे कहा पता है लेकिन बताऊंगा नहीं, फंस सकता हूं अगर तुम्हें वहां ले। घंटों हम वहां तलाश करते रहे, हमें नहीं मिला। मैंने कहा शायद हम जैसे गुनहगारों की मंजूरी ही नहीं है कि इस आला तरीन मकाम पे जाकर सलाम अर्ज कर। मैंने कहा अब्बा शरीफ में तो पहुंच गए, चलो इसी वादी से सलाम पढ़ते हैं और वापस चलते हैं। सलाम अर्ज किया और वापस मक्का शरीफ के लिए निकल गया। वापसी अभी निकल ही रहे हैं, दिल में एक मजा था, यार हाजिरी के लिए आए थे, हमारी हाजिरी शायद यहाँ कबूल नहीं थी कि हम जैसे गुनाहगार वहां जाकर हाजिरी दे सके, बड़ी ख्वाहिश थी कि हुजूर की वालिदा पाक के मजार दस में जाए। हम अभी अब्बा शरीफ की वादी से निकले ही तो फजर की नमाज का वक्त हुआ, हमने एक जगह देखी कि एक स्टोर है, वहां पर बकायदा कहते हैं स्टोर है, हमने सोचा इधर रुकते हैं, इधर वजू करते हैं, इधर नमाज पढ़ने, हम वहां रुके नमाज की खातिर। मैंने गवाहों के नाम आपके आगे जिक्र किए। मैं गाड़ी से जैसे ही उतरा, जो उस बकाले का दुकान का मालिक था पाकिस्तानी था, वो भागा भागा मेरे पास आ गया, रहीम यार खान के इलाके का, कहता है कि तुम हसन हसीबुर रहमान हो। मैंने कहा मुझे क्या, कहा मैं तुम्हें टीवी पे बड़े शौक से सुनता हूँ, तुम्हारा टीवी पे जब भी बिहार आता है मैं सारे काम छोड़ कर तुम्हें सुनता हूँ, मेरी जिंदगी की ख्वाहिश थी कि कभी तुमसे मुलाकात हो जाए, बताओ मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ। मैंने कहा खिदमत नहीं तो मेरी नस्लों पे एहसान कर सकते हो। उसने कहा बताओ मैं क्या कर सकता हूँ। मैंने कहा हुजूर की वालिदा के मजार पे जाना है, लेके जा सकते हो। कहा हम तो रोज जाते हैं, चलो तुम्हारे साथ बैठ के लेके जाता हूँ। वापस निकले, वापस वो सैयद आमिना के मजार पे लेके गया। मैंने अपने साथ जो थे उनको कहा, मैंने कहा देखो अपना जाना और है, उनका बुलाना और है। आपने फरमाया जरा जाओ ना खुद में अपने मजार पे बैठ के हाजिर हो। अल्लाह अकबर। क्या बात है हजरत सैयद आमिना सलाम अलैहा, لقد جاءكم رسول من انفسكم او من انفاسكم عزيز عليه ما عنتم। الله اكبر। मैं बात पर अख्ताम पे लेकर जा रहा हूँ। अल्लाह करीम ने फरमाया ये जो इतने शानों वाले हैं, शानों को बयान फरमाया, ये जो सब रसूलों का इमाम है, ये जो जाने कायनात है, ये जो सारी कायनात में सबसे नफीस है, ये जो वजह तखलीक कुल आलम है, रसूलुल्लाह के गुलामों अजीज अलैहि मा अनितुम, तुम्हारा तकलीफ में पढ़ना इन पे गिरा गुजरता है। ये अपने गुलामों से इतनी मोहब्बत करते हैं, ये अपने उम्मतियों से इतना प्यार करते हैं कि अगर कोई उम्मती को तकलीफ होना तो वो तकलीफ उनसे देखी नहीं जाती, ये अपने गुलामों को तकलीफ में नहीं देख सकते। अब यहाँ पर इमाम जलालुद्दीन सय्यदी कहते हैं कि हुजूर गुलाम की तकलीफ नहीं देख सकते, इससे ये जरूरी है कि हुजूर हर गुलाम की तकलीफ से वाकिफ हो, इससे हुजूर का इल्म गैब भी साबित हो रहा है। अगर हुजूर गुलाम की तकलीफ हुजूर पर गिरा गुजरती है तो जलालुद्दीन सय्यदी कहते हैं इसके लिए जरूरी है कि हुजूर गुलाम के हाल से वाकिफ हो। जलालुद्दीन सय्यदी कहते हैं ये आयत बता रही है कि अगर हुजूर अलैहिस्सलाम के गुलाम के दुनिया के किसी मकाम पे या किसी भी जमाने में पाँव में कांटा चुभेगा, उम्मती को खुद उसकी तकलीफ बाद में होगी, रसूलुल्लाह को उसकी खबर पहले हो उम्मती तेरी किस्मत पर लाखों सलाम। इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा या रसूलल्लाह मैं ही हूं। हुजूर ने फरमाया कि तू गुनाहगारों के रूह कब्ज करते हुए उन्हें बहुत तकलीफ देता है। कहा हाँ या रसूलल्लाह।
हुजूर ने फरमाया आज ऐसा था, तूने मेरी जितनी उम्मत के गुनाहगारों की रूह कब्ज करनी है सबकी तकलीफ मुझे दे दे, मेरे किसी गुलाम को तकलीफ ना दे। अल्लाह ये मकाम है मेरे मुस्तफा अलैहि सलाम, ये उम्मत जैसा तो होता था मेरे आका अलैहि सलाम की। हुजूर ने फरमाया आज सबकी तकलीफ मिला के मुझे दे दे, मेरे किसी गुलाम को तकलीफ ना देना। अब ये कोई सोच भी नहीं सकता कि हुजूर को तकलीफ दी जा सकती है, लेकिन ये हुजूर की शान बंदा नवाजी है। सोचने की बात ये है, हमने इसमें सिर्फ एक नारा लगाना है, सिर्फ इसको सुनना है या जरा सोचना है कि हुजूर ने हमसे इतनी मोहब्बत की तो क्या हम पे भी नबी अलैहि सलाम का कोई हक है या नहीं है? हम पे भी हक है कि हम अपने आका अलैहि सलाम से मोहब्बत करें, और उस मोहब्बत का तकाजा क्या है? वो करें जो रसूलुल्लाह ने किया और करने को कहा, और उससे रुक जाए जो रसूलुल्लाह ने नहीं किया और जिससे रुकने को कहा। इनसे तुम्हें तकलीफ में नहीं देखा जाता। जब हुजूर अलैहिस्सलाम ग़ज़वा बदर से वापस आए, हज़रत बिलाल कहते हैं हर सहाबी बहुत खुश था, लेकिन रसूलुल्लाह की आंखों में आंसू थे। हुजूर कभी अपने महल मुबारक के अंदर जा रहे थे और कभी बाहर आ रहे थे। हज़रत बिलाल कहते हैं मैंने हुजूर से अर्ज की कि या रसूलुल्लाह आज हर मुसलमान इतना खुश है, सरकार आप मकबूम क्यों नजर आ रहे हैं? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिलाल बात यह है कि ये जो दुश्मन आए हैं ना हमारे, और ये दुश्मन कौन थे जो मक्का से ये कह के निकले थे कि आज हम रसूलुल्लाह पे हमला करेंगे और मुसलमानों की कमर तोड़ डालेंगे, दीन इस्लाम खत्म कर डालेंगे। हुजूर ने फरमाया कि बिलाल मैं घर जाता हूँ मुझे नींद नहीं आती, मैं बिस्तर पर लेटता हूँ मुझे फौरन ख्याल आता है कि ये जो मेरे दुश्मन कैदी आए हैं ना इनको तुमने बांध रखा है, बड़ी जोर से बांधा है, इनको रस्सी चुभ रही है। अल्लाह हुजूर फरमाते हैं मुझे नींद इसलिए नहीं आ रही कि मुझे ये हो रहा है कि मेरे दुश्मन के बदन पर रस्सी चुभ रही हो। रसूलुल्लाह के गुलामों आज हम दावा तो करते हैं हमें रसूलुल्लाह से मोहब्बत है, रसूलुल्लाह ने तो कभी दुश्मन की तकलीफ भी गवारा नहीं की, और आज हम अपनों को तकलीफ देते फिरते हैं, आज हम अपनों को तकलीफ देने से बाज नहीं आते। एक तो ये, और एक इसमें खुलासा भी है कि जो नबी दुश्मन के बदन पर रस्सी जितनी तकलीफ बर्दाश्त नहीं करता वो गुलाम के बदन पर आतिश-ए-दौज़ख कैसे बर्दाश्त करेगा? रसूलुल्लाह से अगर वाबस्ता हो गए तो रसूलुल्लाह बख्शवा देंगे। लेकिन जाओ रसूल बिनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहिमा अनितुम, आगे अल्लाह फरमाता है हरीसुन अलैकुम। इसका सिर्फ तर्जुमा करूंगा, कलाम इस पे काफी हो सकता है, इसमें सिर्फ तर्जुमा करूंगा। अल्लाह ने फरमाया हरीसुन अलैकुम, ये तुम्हारे लिए हरीस है। हरीस का एक माना है दिल न भरना। अल्लाह अकबर, अब किसी का खा खा के दिल नहीं भरता, किसी का दुनिया कमा कमा के दिल नहीं भरता, किसी का इक्तदार से दिल नहीं भरता, किसी का दौलत से दिल नहीं भरता, किसी का जमीनें इकट्ठी करने से दिल नहीं भरता। अल्लाह फरमाता है हरीसुन अलैकुम, मेरे हबीब के गुलामों मैंने तुम्हें ऐसा नबी दिया है इसका तुम्हें दे दे के दिल नहीं भरता। अल्लाह अकबर, तुम्हें दे दे के दिल नहीं भरता, दिल भर गए मंगतों के लेकिन देने से आपकी नीयत ना भरी, जो आया उसे भर भर के दिया, महरूम कभी लौटाया नहीं। मैं गदा हूँ शहे कुल जहां का, सुनो मुझको चाहो बशम की जरूरत नहीं, मेरे आका के मुझ पे है इतने करम अब किसी के करम की जरूरत नहीं। कहा हमने तुम्हें ऐसा आका दिया है कि इसका तुम्हें दे दे के दिल नहीं भरता। इसमें एक हदीस शरीफ बयान कर देता हूँ और उसी पे अपनी बात खत्म कर देता हूँ। कहा कि इनका तुम्हें दे दे के दिल नहीं भरता, ये हदीस आपको खूब समझा देगी कि ये दे दे के दिल नहीं भरता है क्या। जब हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी मुबारक का ये अंदाज अपनाने लगे ना जिसमें आज जिंदा है, जिब्रील अमीन हाजिर हुए, अर्ज की यार रसूलुल्लाह आपके लिए ऐसी खबर लाया हूँ जो आपकी जान को खुश कर देगी, रूह को खुश कर देगी। हुजूर ने फरमाया जिब्रील सुनाओ, कहा यार रसूलुल्लाह अल्लाह फरमा रहा है पहली उम्मतों के लिए और कानून से, लेकिन आपकी उम्मत के लिए ये कानून है, अगर आपका कोई उम्मती मिसाल के तौर पर 80 साल 100 साल की भी जिंदगी गुजार देता है और मरने से एक साल पहले तौबा कर लेता है, अल्लाह फरमा रहा है उसकी सारी जिंदगी का गुनाह माफ कर देगा। हुजूर ने फरमाया जिब्रील जरा वापस जाओ और अर्ज करो या अल्लाह ये बहुत ज्यादा है, हरीस अलैकुम, तेरे अभी अर्ज कर रहे हैं या अल्लाह ये बहुत ज्यादा है, एक साल बहुत ज्यादा है। जिब्रील जाते हैं, आते हैं, अर्ज करते हैं यार सुन, अल्लाह फरमा रहा है कि आपका उम्मती अगर मरने से एक महीना पहले भी तौबा करेगा उसकी तौबा को भी कबूल कर। हुजूर ने फरमाया जिब्रील खबर अच्छी है लेकिन जान को खुश नहीं किया,
जाओ जरा फिर जाओ अर्ज करो तेरे अभी गैर है ये भी बहुत ज्यादा है। जिब्रील जाते हैं आते हैं अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह अल्लाह फरमा रहा है अगर आपका कोई उम्मती सारी जिंदगी गुजारने के बाद मरने से एक दिन पहले तौबा कबूल करेगा सारे गुनाहों को माफ फरमा। हुजूर ने फरमाया जिब्रील खबर तो बहुत अच्छी है लेकिन जान खुश नहीं हुई जरा एक बार फिर जाओ अर्ज करो हबीब कह रहे हैं ये भी बहुत ज्यादा है। जिब्रील अभी जाते हैं फिर आते हैं अर्ज करते हैं या रसूलल्लाह अल्लाह फरमा रहा है कि अगर आपका कोई उम्मती मरने से एक लम्हा पहले तौबा कबूल करेगा तौबा करेगा ना उसकी भी तौबा को कबूल फरमाएगा। हुजूर ने फरमाया जिब्रील खबर बहुत अच्छी है लेकिन जान खुश नहीं हुई एक बार जरा फिर जाओ एक बार जरा फिर जाके अर्ज करो तेरे हबीब कह रहे हैं ये भी बहुत ज्यादा। जिब्रील जाते हैं आते हैं अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह करीम हो तो आप जैसा अल्लाह फरमा रहा है अगर तौबा न कर पाया जुबान से दिल में भी तौबा कर ली तब भी तौबा को कबूल कर ले। हुजूर ने बताया क्या फरमाया हुजूर ने फरमाया जिब्रील अभी भी जान खुश नहीं हुई एक बार जरा फिर जाओ दे दे के दिल नहीं भरता समझ आ रही है हरी सुन अली को दे दे का दिल नहीं भरता कहा जिब्रील जरा फिर जाओ। जिब्रील फिर जाते हैं आते हैं कहा या रसूल अल्लाह आप ऐसी खबर लाए हो जो जान खुश कर देगी। हुजूर ने फरमाया सुनाओ कहा या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमा रहा है अगर आपका कोई उम्मती मरने से पहले तौबा कर सका तो कबूल कर लेंगे और अगर ना कर सका तो कयामत के दिन आपके हवाले कर देंगे। जिब्रील जरा एक बार फिर जाओ पहले तो वहां से पैगाम ला रहे थे ना यहाँ से जरा पैगाम लेके जाओ। हुजूर ने फरमाया जाओ अल्लाह से पूछो हबीब कह रहे हैं सिर्फ हवाले करेगा या शफात पे इख्तियार भी लेगा। जिब्रील जाते हैं आते हैं अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह अल्लाह फरमा रहा है सिर्फ हवाले नहीं करूंगा बख्शिश को तुम्हारे अबरू के ताबे कर दूंगा बख्शिश को तुम्हारे अबरू का ताबे कर दूंगा जिसकी तरफ तुमने आज कभी इशारा किया उसको जन्नत में दाखिल कर दिया। पिछले दिनों एक मौलवी साहब को पढ़ रहा था अल्लाह क्या कहेंगे ये शबाद है मुस्तफा सिर्फ दुआ है दुआ भी है कहते हैं तो ठीक है कहा ये सिर्फ एक दुआ है शफात की तारीफ यह है जिसको अल्लाह ने वैसे ही बख्शना होगा उसने हबीब को कहेगा इसकी शफात कर दो और उसको हबीब के खाते में डाल देगा यह ज्यादा से ज्यादा शफात दुआ है। मैंने कहा हमसे पूछो हम बताए यह मेरा मौजू नहीं है सिर्फ दावा कर देता हूँ इसकी दलील तो मेरे काफी सारे किताब मौजूद है। मैंने कहा शफात सिर्फ दुआ नहीं है यह ये नहीं है कि बख्शा हुआ लोगों को इनके खाते में डाल दिया जाएगा शफात ये है अल्लाह ताला मेरे नबी को इख्तियार देगा मेरे नबी जिसकी मिजान पे चाहे नेकियों को बल्ला भारी कर देंगे जिसको चाहे दोजख की तरफ जाते इशारा करके जन्नत की तरफ फेर देंगे जिसको चाहे हाथ से पकड़ के पुले सरात पार करा देंगे जिसको चाहे जहन्नम से निकाल के जन्नत में दाखिल कर देंगे। हश्र में आपकी शफात के हवाले होंगे हश्र में आपकी शफात के हवाले होंगे गुनाहगारों को सरकार संभाले लेकिन सिर्फ दुआ है और सिर्फ ये है कि खाते में डाल दिया जाएगा नहीं शफात मुस्तफा इख्तियार है। शफात मुस्तफा तो बहुत बड़ी बात है ना शफात अहले बैत तो बहुत बड़ी बात है ना शफात सहाबा तो बहुत बड़ी बात है ना एक आम वली जो हुजूर के दर का कुत्ता होगा जो हुजूर के दर का मंगता होगा जो हुजूर के दर का सवाली होगा हुजूर की उम्मत के आम वली की यह शान होगी कि बुखारी कहती है कि जन्नत में जा रहा होगा कुछ लोगों को जहन्नम में जलता देखेगा
वो कह के गए हजरत हमें पहचानो, हमने आपकी मजलिस में बैठ के जिक्र किया था, आपका वजू कराया था, बुखारी की हदीस है वो वली अल्लाह के पास जाएगा, और बुखारी में अल्फाज मौजूद है अल्लाह से झगड़ेगा उस बंदे की खातिर और कहेगा या अल्लाह ये मेरे साथ नमाजें पढ़ते थे, मेरे साथ जिक्र करते थे, मेरे साथ तेरा जिक्र करते थे और जहन्नम में जा रहे हैं। अल्लाह फरमाएगा जाओ जहन्नम के किनारे में जाओ, जिस जिसको पहचानते हो उसको निकाल के जन्नत के साथ ले जाओ। ये बुखारी की हदीस है। तो अल्लाह का वली उन लोगों की शफाअत करेगा जिनका ये जहन्नम का हुक्म हो चुका होगा, और अल्लाह वलियों की शफाअत पे जब जहन्नम में जा चुके होंगे उनको जहन्नम से निकाल के जन्नत देगा। यही है ना कि वो वली कहेगा या अल्लाह मेरा साथ नमाजें पढ़ते थे, मेरा साथ जिक्र करते थे, मेरा साथ तेरे इबादत करते थे, है या नहीं है? तो पता चला वो नमाजें पढ़ते थे लेकिन फिर भी जहन्नम में गए, वो रोजे रखते थे क्योंकि वली कहेगा ये नहीं कहेगा या अल्लाह पे नमाजी था बख्श दे, कहेगा या अल्लाह ये नमाज पढ़ता था इसको बख्श दे। पता चला नमाज पढ़ता था लेकिन जहन्नम में गया, रोजा रखता था लेकिन जहन्नम में गया, जिक्र करता था लेकिन जहन्नम में गया, लेकिन बख्शिश की दुआ तो होगी। वो वली कहेगा या अल्लाह मेरे साथ नमाज पढ़ता था, मेरे साथ रोजा रखता था, लेकिन यहां जहन्नम से निकला तो नमाज ने निकलवाई है वली की सोबत ने निकाला, रोजे ने निकलवाई है वली की शफात ने निकाला, सिर्फ जिक्र ने निकलवाई है वली की शफात ने निकाला, वली की शफात ने निकाला। बेशक नमाज वली की सोबत से बढ़ के है लेकिन यह हदीस बता रही है खाली नमाजें काफी नहीं होती, किसी वली के कदमों को उठाओ माशाल्लाह।